हे गाइस, क्या आपको पता है स्पेसशिप को जापानीज में क्या बोलते हैं? स्पेसशिप को जापानीज में बोलते हैं उचूसेन। उचूसेन। तो यहाँ पे उचूसेन बना है दो वर्ड्स को मिला के। पहला वर्ड हमारे पास है उचू, जिसका मतलब है स्पेस, मतलब अंतरिक्ष। दूसरा वर्ड जो हमारे पास है वो है सेन। सेन का मतलब है शिप, जहाज या फिर यान। उचूसेन मतलब अंतरिक्ष यान, इंग्लिश में स्पेसशिप।